हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अगेन आई टेक अप हिंदी यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है ध्रुवीन। आज की इस ब्रांड वीडियो बात करने वाले कि हाउ टू टर्न ऑफ कीबोर्ड साउंड ऑन आईफोन 16, 16 प्लस, 16 प्रो एंड 16 प्रो मैक्स। जैसे कि बहुत ही सारे यूजर्स ने रिपोर्ट किया है कि हमारे आईफोन के अंदर कीबोर्ड साउंड को ऑफ करना है, कैसे करेंगे। बट स्टिल मैं यहाँ पे मेरे पास लेटेस्ट मॉडल नहीं, बट स्टेप बाय स्टेप आपको वीडियो में स्टेप दिखाऊंगा। आप इजीली फॉलो करके आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हो। सबसे पहले आपको अपने आईफोन के अंदर सेटिंग्स ऐप को ओपन करना है। सेटिंग्स ऐप को ओपन करने के बाद स्क्रॉल डाउन करके आपको यहाँ पे फाइंड आउट करना होगा साउंड एंड हैप्टिक्स का ऑप्शंस। जैसे ही साउंड एंड हैप्टिक्स के अंदर जाओगे तो आपको यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करोगे तो कीबोर्ड फीडबैक का ऑप्शंस मिलेगा। और कीबोर्ड फीडबैक पे जैसे ही टैप करोगे तो आपको यहाँ पे हैप्टिक्स एंड साउंड का दो ऑप्शंस मिलते हैं, उसको वन बाय वन दोनों को ऑफ कर देना होगा। इस तरीके से आप अपने आईफोन 16 सीरीज के अंदर कीबोर्ड साउंड को ऑफ कर सकते हो। आई होप आपको वीडियो पसंद एंड हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब, इंस्टाग्राम को फॉलो कर देना ताकि ऐसी अमेजिंग टिप्स एंड ट्रिक्स की वीडियो लाता रहूँगा। थैंक यू सो मच, टेक केयर, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।